सो दिस इज़ अ ऑक्सीजन सोर्स, यू कैन सी हियर पेशेंट का SpO2 अगर कम आता है ना, तो वी नीड अ काइंड ऑफ कंडीशन, वी नीड अ काइंड ऑफ इंस्ट्रूमेंट वे फ्रॉम विच वी कैन गेन अ काइंड ऑफ ऑक्सीजन। यू कैन सी हियर यहाँ पे ऑक्सीजन सोर्स हम जो एंड रहेगा ना, ऑक्सीजन एंड जो पाइप वगैरह रहेगा, नेजल कैनुला वगैरह जो भी कुछ है, यहाँ पे हम डायरेक्टली डालेंगे तो ऑक्सीजन इसके थ्रू आना स्टार्ट हो जाएगा। तो कैसे आएगा वो मैं आपको बताता हूँ। ये देखिए, ये ह्यूमिडिफायर इसमें लगा हुआ रहता है। डायरेक्टली इसको आप ऑन करोगे ना, फर्स्ट ऑफ ऑल पेशेंट को देने से पहले हमें इसमें कुछ लिक्विड डालना रहता है, डिस्टिल वाटर, नॉर्मल सलाइन वगैरह इसमें डालना रहता है, क्योंकि अगर मैं पानी अगर इसमें अगर नहीं डालेंगे ना तो डेफिनेटली ड्राई एयर पेशेंट को जाएगा, तो ड्राई एयर से पेशेंट को नेजल इरिटेशन हो सकता है, एंड दैट्स वाई वी आर गिविंग द अ काइंड ऑफ मॉइस्ट एयर। ओके, तो ह्यूमिडिफायर इसलिए इसमें लगा हुआ रहता है। जैसे चालू करेंगे, यहाँ से ऑन करेंगे तो डेफिनेटली वो स्टार्ट हो जाएगा, और जितना देना है आप देख सकते हो, यहाँ से हम निकाल भी, नोजल एंड है ये, नोजल एंड से हम पुट भी कर सकते हैं, जितना देना है यहाँ पे मेंशन किया रहता है उतना आप दे सकते हो पेशेंट को। ओके।